हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, वेलकम इन अवर माय यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज़ आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आपको हमारी आने वाली नोटिफिकेशन मिल सकें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। हमारा आज का टॉपिक है कंप्यूटर जीके, जिसमें सीपीसीटी से संबंधित कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं। अगर आपने सीपीसीटी का फॉर्म डाला है और आप कंप्यूटर से संबंधित किसी भी टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारी वीडियो को अवश्य देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। BIOS का क्या अर्थ है? इसका आंसर आप नोट कीजिए। BIOS का अर्थ बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम होता है। सेकंड क्वेश्चन आप नोट कीजिए। यदि आप MS विंडो का उपयोग कर रहे हैं और अल्ट प्लस प्रिंट स्क्रीन का उपयोग करते हैं तो आप क्या कर रहे हैं? इसका आंसर आप नोट कीजिए। यदि आप MS विंडो का उपयोग कर रहे हैं और ऑल्ट प्लस प्रिंट स्क्रीन का उपयोग करते हैं तो आप एक स्क्रीनशॉट ले रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका थर्ड नंबर का। यदि आप कंट्रोल प्लस एस्केप का उपयोग करते हैं तो आप क्या कर रहे हैं? इसका आंसर आप नोट कीजिए। यदि आप कंट्रोल प्लस एस्केप का उपयोग करते हैं तो आप विंडोज स्टार्ट मेन्यू को ला रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका फोर्थ नंबर का, आप नोट कीजिए। MICR का पूर्ण रूप क्या है? इसका आंसर आप नोट कीजिए। MICR का पूर्ण रूप मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फिफ्थ नंबर का। एक माइक्रो प्रोसेसर लाखों डॉट डॉट से बना होता है। इसका आंसर आप नोट कीजिए। एक माइक्रो प्रोसेसर लाखों ट्रांजिस्टरों से बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नोट कीजिए आप 6 नंबर का। मदरबोर्ड क्या है? इसका आंसर है आपका, यह एक जगह है जहां CPU मेमोरी और अन्य डिवाइसों को कंप्यूटर से जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 7th नंबर का। निम्नलिखित में से किसमें सिर्फ इनपुट डिवाइस शामिल है? इसका आंसर आप नोट कीजिए। कीबोर्ड, स्कैनर और माउस इनपुट डिवाइस में शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 8 नंबर का। निम्न में से कौन सा अधिक तेज होता है, SRAM या DRAM? तो इसका आंसर आप नोट कीजिए। SRAM अधिक तेज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 9th नंबर का, आप नोट कीजिए। निम्न में से कौन सी मेमोरी को रिफ्रेश करने की आवश्यकता होती है? इसका आंसर आप नोट कीजिए। DRAM डायनेमिक रैम मेमोरी को रिफ्रेश करने की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका नोट कीजिए 10th नंबर का। वह कंप्यूटर वायरस है जो पहचाने जाने से बचने के लिए सक्रिय रूप से एंटीवायरस प्रोग्राम पर अटैक करता है। इसका आंसर आप नोट कीजिए। रेट्रोवायरस वह कंप्यूटर वायरस है जो पहचाने जाने से बचने के लिए सक्रिय रूप से एंटी प्रोग्राम पर अटैक करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 11th नंबर का। यदि आप कंट्रोल प्लस W का उपयोग करते हैं तो आप क्या कर रहे हैं? इसका आंसर आप नोट कीजिए। यदि आप कंट्रोल प्लस W का उपयोग करते हैं तो आप एक विंडो बंद कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 12th नंबर का। यदि आप वॉर्म बूटिंग कर रहे हैं तो आप क्या कर रहे हैं? इसका आंसर आप नोट कीजिए। यदि आप वॉर्म बूटिंग कर रहे हैं तो आप पहले से ही ऑन रहे कंप्यूटर को रीस्टार्ट कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नोट कीजिए 30 नंबर का। ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर और डेटा जिसका कंप्यूटर वर्तमान में उपयोग कर रहा है वह कहाँ संग्रहित होता है? इसका आंसर आप नोट कीजिए। रैम में संग्रहित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 40 नंबर का। एक ही समय में एक से अधिक एप्लीकेशन को चलाने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम की क्षमता को क्या कहा जाता है? इसका आंसर आप नोट कीजिए।
एक ही समय में एक से अधिक एप्लीकेशन को चलाने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम की क्षमता को मल्टीटास्किंग कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 15 नंबर का, लाइनक्स क्या है? तो इसका आंसर आप नोट कीजिए, लाइनक्स एक मल्टी यूज़र मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 16 नंबर का, निम्नलिखित में से कौन सा डॉस कमांड नहीं है? इसका आंसर आप नोट कीजिए, कट एक डॉस कमांड नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है 17 नंबर का, नोट कीजिए, एक ऑपरेटिंग सिस्टम मल्टीटास्किंग कर सकता है, इसका अर्थ क्या है? इसका आंसर आप नोट कीजिए, एक ऑपरेटिंग सिस्टम मल्टीटास्किंग कर सकता है, इसका अर्थ कई प्रोग्राम को एक साथ संचालित किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 18 नंबर का, आपने कंप्यूटर की विंडोज़ 98 को विंडोज़ एक्सपी के साथ बदल दिया है, तो आपने क्या किया? इसका आंसर आप नोट कीजिए, आपने अपने कंप्यूटर की विंडोज़ 98 को विंडोज़ एक्सपी के साथ बदला है, तो आपने ऑपरेटिंग सिस्टम अपग्रेड किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 90 नंबर का, आप नोट कीजिए, विभिन्न एप्लीकेशनों और डॉक्यूमेंटों में विंडोज़ डेस्कटॉप पर किसके द्वारा प्रस्तुत किया जाता है? इसका आंसर आप नोट कीजिए, विभिन्न एप्लीकेशनों और डॉक्यूमेंटों को विंडोज़ डेस्कटॉप पर आइकन के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 20 नंबर का, नोट कीजिए, आप कंप्यूटर को रीस्टार्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, कुंजियों के किस संयोजन का आपके द्वारा उपयोग किया जाएगा? तो इसका आंसर आप नोट कीजिए, कंट्रोल प्लस ऑल्ट प्लस डेल डिलीट का उपयोग किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 21 नंबर का, एक फोल्डर में 10 फाइलें हैं जिन्हें एक साथ चुनने की आवश्यकता है, कुंजियों का संयोजन जिसका उपयोग किया जा सकता है वह कौन सा है? इसका आंसर आप नोट कीजिए, कंट्रोल प्लस ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 22 नंबर का, नोट कीजिए, टेक्स्ट आधारित दस्तावेज तैयार करने के लिए उपयोग किया जाने वाला सॉफ्टवेयर कौन सा है? इसका आंसर आप नोट कीजिए, टेक्स्ट आधारित दस्तावेज तैयार करने के लिए उपयोग किया जाने वाला सॉफ्टवेयर वर्ड प्रोसेसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 23 नंबर का, MS एक्सेल किसके लिए उपयुक्त है? इसका आंसर आप नोट कीजिए, MS एक्सेल ग्राफ बनाने के लिए उपयुक्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप नोट कीजिए 24 नंबर का, यदि आप MS एक्सेल में स्प्रेडशीट में उपलब्ध डेटा का उपयोग करके ग्राफ बनाने की कोशिश कर रहे हैं तो आप किस टैब पर क्लिक करेंगे? इसका आंसर आप नोट कीजिए, इंसर्ट टैब पर आप क्लिक करेंगे। नेक्स्ट आपका लास्ट क्वेश्चन है 25 नंबर का, IBM का पूर्ण रूप क्या है? इसका आंसर आप नोट कीजिए, IBM का पूर्ण रूप इंटरनेशनल बिजनेस मशीन्स है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें और हमारे आने वाली वीडियोज अवश्य देखें जिससे आपको जीके से संबंधित सभी टाइप के क्वेश्चन अवेलेबल हो सकें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।